तो देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ शायद दीवार में सामने में ना यहाँ दरवाज़ा था, शायद इसको ब्लॉक कर दिया गया है। और जो यहाँ आप देख सकते हैं, जो दीवार अभी देख सकते हैं कितना पुराना हो चुका है। और ये देख सकते हैं, ये पहले जो ईंटें पत्थर जो यूज हो रही थी वो कुछ अलग ही था। देख सकते हैं, मतलब अभी और पहले में बहुत फ़र्क दिख रहा है। देख सकते हैं यहाँ का टेक्सचर कुछ इस टाइप से है। मतलब ये जसपुर की जो ऐतिहासिक किला है, जो आज भी एक खंडहर में तब्दील हो चुका है दोस्तों। और बाकी जो अवशेष जो देखने के लिए मिल रहा है वो बस इतना ही है। तो